ये स्टील का और प्लास्टिक का रिइंफोर्समेंट यूज़ हो रहा है ड्रेनेज के वर्क में। देखिए आप, ड्रेनेज का वर्क है। ड्रेनेज के वर्क में कुछ हम लोग इस तरह की सरिया का यूज़ कर रहे हैं। इसके वर्टिकल में हम लोग MS स्टील की सरिया का यूज़ कर रहे हैं और लेटरल में हम लोग प्लास्टिक की सरिया का यूज़ कर रहे हैं। ये कंस्ट्रक्शन के क्षेत्र में काफ़ी उम्दा क्रांति है। प्लास्टिक का यूज़ भी बढ़िया बेहतर, ये देख सकते हैं आप लोग, ये प्लास्टिक की रिइंफोर्समेंट यूज़ हो रही है।